मेरे दोस्तों, ये प्रकृति, ये नेचर, ये जलवायु हमेशा हमारे भले के लिए कार्य करते हैं। जैसे गेहूं की फसल के लिए गर्मी की आवश्यकता होती है तो कड़ी गर्मियाँ पड़ती है, और जैसे धान की फसल के लिए ठंडी की आवश्यकता होती है तो सर्दियाँ पड़ती है, और जैसे आम की फसल के लिए बरसात की आवश्यकता होती है तो बरसात पड़ती है। और जैसे दिन भर में इंसान कार्य करता है तो दिन में धूप निकलती है जिससे इंसान अपने दिन भर के कार्य कर सके, और रात में अंधेरा होता है और रिलैक्स होता है जिससे इंसान रात में सो सके, आराम कर सके, और सुबह ही धूप निकलती है जिससे इंसान अपने दिन भर के कार्य कर सके। और आपको फल फूल सब्जियां ऑक्सीजन सब फ्री में मिला हुआ है, इसलिए हम इसकी कदर नहीं करते। इसके विपरीत हम दिन पर दिन पेड़ काट रहे हैं, फैक्ट्रियां लगा रहे हैं और जंगल काट रहे हैं, पक्षियों को मार रहे हैं, जानवरों को मार रहे हैं, जिससे प्रकृति खतरे की ओर बढ़ रही है और इंसान बीमारी की ओर बढ़ रहे हैं। साथ ही साथ जो इंसान का लाइफ स्टाइल है वो धीरे धीरे बदल चुका है, जिससे वो बीमारी की ओर बढ़ रहे हैं, जिसमें एक कारण जलवायु तो है ही, और साथ ही साथ आपका जैसे फास्ट फूड, जंक फूड या पैकेट फूड हुआ, वो आप इसका सेवन करते हैं। जैसे आप पैकेट का सामान खाते हैं तो जो उसका पेपर हुआ वो आप इस धरती पर डालते हैं, जो पन्नी हुई, जो बोतल हुई, वो आप कहीं भी डाल देते हो, वो भी इस प्रकृति के लिए हानिकारक है। क्योंकि जो पन्नी है या कोई बोतल है, यदि आप ज़मीन में गाड़ देते हो तो वो 10 साल बाद भी जो कि तू निकलती है। इसलिए मैं आपको ये राय दूंगा कि आप इस प्रकृति को बचाएं, इस प्रकृति के साथ टाइम स्पेंड करें, और रात में टाइम से सोए, जल्दी खाना खाए, सुबह जल्दी उठे, और दिन भर पॉजिटिव रहे, अच्छे लोगों के साथ संपर्क में रहे। धन्यवाद।